कविता स्त्री का प्रेम। स्त्री जब प्रेम करती है अपना अस्तित्व झोंक देती है। स्त्री जब प्रेम करती है अपना अस्तित्व झोंक देती है। चूल्हे की राख सा होता है स्त्री का प्रेम। ठंडी राख में भी छिपा होता है उसके गर्म होने का अंदेशा। स्त्री का प्रेम पसीने की बूंद सा चमकता है संस्कृति के माथे पर, और रच उठती है संस्कृति एक भीनी सी गंध में, जिसके विस्तार का हर कोना स्त्री की मर्यादा से बंध उठता है। स्त्री करती है जब प्रेम, हृदय को खोखला कर भर देती है उसे तीव्र एक स्पंदन से, और एक साथ लय युक्त हो उठती है क्लांत हो चुकी हर एक ध्वनि। स्त्री जब प्रेम करती है एक लंबे अवकाश की तरह, स्त्री जब प्रेम करती है एक लंबे अवकाश की तरह बीतने लगती है। क्षण प्रतिक्षण घटने लगता है उसका मैं, और विस्तार पाने लगता है उसका अस्तित्व फिर संपूर्ण इस सृष्टि में। अर्थात कि इस एक स्त्री में साहस होता है स्वयं को इस विघटित होते संसार में बचा लेने का। अर्थात कि इस एक स्त्री में साहस होता है स्वयं को इस विघटित होते संसार में बचा लेने का, और बचा लेने का अपने प्रेम की समस्त सर्जनाओं को, बचा लेने का अपने प्रेम की समस्त सर्जनाओं को। अगली कविता देह। देह का जीवित रहना उतना ही आवश्यक है। देह का जीवित रहना उतना ही आवश्यक है जितना मन में दबी इच्छा और कामनाओं का जीवित रहना। देह जीवित रहती है जब फूलों को छूकर उसका कण कण बिखर उठता है। देह जीवित रहती है जब फूलों को छूकर उसका कण कण बिखर उठता है। देह जीवित रहती है जब अपनी बनाई हुई मर्यादाओं को वहन करना सीखती है। आटे की तरह गूंथे जाने के बाद जब किसी पुरुष की भुजाओं में सशक्त जकड़ी होती है, देह जीवित रहती है। मरती तो तब है देह, मरती तो तब है देह जब उसका पुरुष अपनी ढीली झकड़न को तेज कर मसल उठता है उसे नन्हे कोंपलों पर चलते ढीठ पैरों की तरह। मरती तो तब है देह जब उसका पुरुष अपनी ढीली जकड़न को तेज कर मसल उठता है उसे नन्हे कोंपलों पर चलते ढीठ पैरों की तरह। मरती है देह, मरती है देह जब सिसक सिसक कर उसे बिता देनी होती है अपनी अनगिनत स्याह राखें। मरती है देह जब सिसक सिसक कर उसे बिता देनी होती है अपनी अनगिनत स्याह रातें मसले हुए बिस्तरे पर। मरती है देह जब गर्म कपड़ों में धरे फिनाइल की गोलियों की भांति धीरे धीरे कम होने लगती है, और तब घटने लगती है सृष्टि, और तब घटने लगती है सृष्टि। नीरवता की काली स्याही बूंद बूंद टपक उठती है, नीरवता की काली स्याही बूंद बूंद टपक उठती है। इसीलिए तो कहते हैं देह का जीवित रहना उतना ही आवश्यक है जितना मन में दबी इच्छाओं और कामनाओं का जीवित रहना। अगली कविता सुनो कवि। सुनो कवि तुम शापित हो, सुनो कवि तुम शापित हो। तुम्हें फूल पौधों झरनों नदियों का दुख लिखना है। सुनो कवि तुम शापित हो, तुम्हें फूल पौधों झरनों नदियों का दुख लिखना है। तुम्हें लिखना है कि किसी युद्ध का खात्मा किस तरह होता है। तुम्हें लिखना है कि किसी युद्ध का खात्मा किस तरह होता है, किस तरह बौने स्वप्नों का तिल तिल मरण होता है। सुनो कवि तुम्हें तय करना है कि दुख के समस्त अधिकार किसके हैं। सुनो कवि तुम्हें तय करना है कि दुख के समस्त अधिकार किसके हैं। बौने सपनों को तौल कर उन्हें शब्दमय कर देना है। तुम्हें ममता में सांसें भरनी है और प्रेम को पराकाष्ठा पर धरना है। तुम्हें ममता में सांसें भरनी है और प्रेम को पराकाष्ठा पर धरना है।
विध्वंसकारी मूल्यों के समय में तुम्हारा शापित होना ही संस्कृति के लिए वरदान होगा। कवि, तुम्हें तय करनी होगी संबंधों की मूल्य रेखा। हे कवि, तुम्हें तय करनी होगी संबंधों की मूल्य रेखा और पीड़ा से उपजे पिछली पीढ़ी के भूले कुछ गीत रचने होंगे। और पीड़ा से उपजे पिछली पीढ़ी के भूले बिसरे कुछ गीत रचने होंगे। देखना कवि कि तुम्हारा दायित्व ऊंचा होगा। हिमालय के उत्तुंग शिखरों से भी तुम्हें वहां तक पहुंचना होगा और समय को पुनः बदलना होगा। सुनो कवि, तुम शापित हो। तुम्हें फूल, पौधों, झरनों, नदियों का दुख लिखना है। तुम्हें लिखना है किसी युद्ध का खात्मा किस तरह होता है। सुनो कवि, तुम शापित हो। अगली कविता कुछ मुक्तक के रूप में मैं आपके सम्मुख रखूंगी। प्रेम संघर्ष है, प्रेम ही प्राप्ति है। प्रेम संघर्ष है, प्रेम ही प्राप्ति है। प्रेम विषाद है, प्रेम ही तृप्ति है। प्रेम भटकन है, प्रेम ही विश्रांति है। प्रेम भटकन है, प्रेम ही विश्रांति है। कहाँ ढूंढते हो प्रेम को प्रियवर? कहाँ ढूंढते हो प्रेम को प्रियवर? प्रेम श्वासों में घुलती एक मौन सी भ्रांति है। प्रेम श्वासों में घुलती एक मौन सी भ्रांति है। अगला मुक्तक। कभी कभी आंखें मूंद कर मैं मृत्यु को जी लेती हूँ। कभी कभी आंखें मूंद कर मैं मृत्यु को जी लेती हूँ। ओह, कितना ठहराव होता है। बेधड़क भागती श्वासों का यूं थम जाना एक अशेष विश्रांति में कैदी बना जाता है। न किसी प्रेम की कामना रहती है, न किसी तिरस्कार का भय होता है। खुली आंखों में जो विकृत ही रहा, बंद आंखों के इस अनंत काल में उसका सौंदर्य भोग लेती हूँ। मैं जब जीते हुए ही मर लेती हूँ। मैं जब जीते हुए ही मर लेती हूँ। चलो चाय पीते हैं, चलो चाय पीते हैं, नफरतों की सियासत से निकल कर जीते हैं। चलो चाय पीते हैं, नफरतों की सियासत से निकल कर जीते हैं। चलो चाय पीते हैं। रिश्तों की गर्माहट धुएं सा घेर ले, रिश्तों की गर्माहट धुएं सा घेर ले। आज कुछ देर को धुंध ही में रहते हैं। चलो चाय पीते हैं। पिघल जाए प्याला, पिघल जाए प्याला, ऐसी तपन सी हो जाए। मुट्ठी में भर सांस को फिर मिलकर जीते हैं। चलो चाय पीते हैं। नफरतों की सियासत से निकल कर जीते हैं। चलो चाय पीते हैं। मेरी यात्रा खत्म होगी, मेरी यात्रा खत्म होगी जब मेरे शब्द खत्म होंगे। मेरी यात्रा खत्म होगी जब मेरे शब्द खत्म होंगे। शब्दों की खुरचन या कुछ पूरे अदद शब्द। शब्दों का न रहना किसी की खत्म यात्रा को शब्दमय जो कर देता है। अगला मुक्तक। गर्व के लिफाफों में दर्प बेचते हैं, गर्व के लिफाफों में दर्प बेचते हैं। स्वाभिमान की कीमत पर अभिमान बेचते हैं। न जाने वे कितना ईमान बेचते हैं, न जाने वे कितने भगवान बेचते हैं। अगली कविता है युद्ध। युद्ध की रात अनंत अंधेरी होती है, युद्ध की रात अनंत अंधेरी होती है। सपने टूटते हैं, आंखों के तैरते कलहंस रास्ता भटक उठते हैं। मोह और खोह का तिलिस्म त्रासदी बन घिरता है। युद्ध की रात अनंत अंधेरी होती है। टूटती हैं नींदें, टूटती हैं नींदें जिनकी आंखें अब भी स्वप्निल हैं। युद्ध के सन्नाटे कोहरे सा छा जाते हैं। किसी के आंगन, किसी के दरवाजे, किसी के सिर के बिल्कुल ऊपर समय ठहर जाता है। कली को फूल बनते देखना अनंत काल की लंबी प्रतीक्षा सी जान पड़ता है। सूरज की किरणें पाला मार जाती हैं सारे भौतिक संबंधों को। यातना की रात्रि भिखारी की रीति झोली सी और अधिक गहरी हो उठती है। अपनी जीवित माँ की गोद में सिमट आई नन्ही बच्ची
अपने पिता का मातम भरे गले से जैसे तैसे ही मना पाती है। भय का जहरीला सांप उसके अंतस को रह रहकर डसता है और वह एक ओर लुढ़के चेहरे पर घूमती अपनी शिथिल आंखों को बंद करती है, एक स्वप्न देखने की कामना लिए कि माँ की गोद में वह कालांतर से टंगी है, माँ की गोद में वह कालांतर से टंगी है। होली करीब है, इसलिए मेरी अगली कविता होली पर। होली उसे कहो। जब रंग रमे रस अंग अंग भींगे, तब होली उसे कहो। जब रंग रमे रस अंग अंग भींगे, तब होली उसे कहो। जब हृदय हरित हरित हो फिर, तब होली उसे कहो। जब फागुन वही बयार बहे, तब होली उसे कहो। जब प्रिय का फिर अभिसार मिले, तब होली उसे कहो। जब नैन अधर कंपित हो फिर, तब होली उसे कहो। जब मौन मूक को शब्द मिले, तब होली उसे कहो। जब वाद्य ध्वनित हो गात गात, तब होली उसे कहो। जब विरह मिलन हो आत्मसात, तब होली उसे कहो। जब तृषा तृप्त हर हो जाए, तब होली उसे कहो। जब तृषा तृप्त हर हो जाए, तब होली उसे कहो। जब व्यथा विकल हो मुस्काए, तब होली उसे कहो। जब बन बन दहक उठे पलाश, जब बन बन दहक उठे पलाश, तब होली उसे कहो। जब गुथ जाए पत्तों में श्वास, तब होली उसे कहो। जब लाल भरम में पड़ जाए, तब होली उसे कहो। जब लाल भरम में पड़ जाए, तब होली उसे कहो। जब गाल गाल चढ़ इतराए, तब होली उसे कहो। जब काला कुलिश प्रहार करे, तब होली उसे कहो। जब काला कुलिश प्रहार करे, तब होली उसे कहो। जब घृणा द्वेष संहार करे, तब होली उसे कहो। जब रंग वैजंती अमलतास, जब रंग वैजंती अमलतास, तब होली उसे कहो। जब हर मन की पूरी हो आस, तब होली उसे कहो। जब दुखिया के घर रोटी हो, जब दुखिया के घर रोटी हो, तब होली उसे कहो। जब बिटिया नींद भर सोती हो, तब होली उसे कहो। जब रंग वही रंग बन जाए, तब होली उसे कहो। जब रंग वही रंग बन जाए, तब होली उसे कहो। जब ऐसी होली फिर आए, तब होली उसे कहो। जब ऐसी होली फिर आए, तब होली उसे कहो।